दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं फैसल करीम और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल टीच एडवाइस। मेरी वीडियो का जो उन्वान है वो है हाउ टू संभल CD7 इंजन। ये क्रैंक शाफ्ट है, ये मैं ये लगाने जा रहा हूँ। ये लग गई, क्रैंक शाफ्ट इसकी लग गई है, ठीक है। क्रैंक शाफ्ट के बाद हम लगाएंगे इसका गियर बक्सा। लगाएंगे इसका गियर बक्सा। एक वाशल ऊपर आएगी और एक वाशल ये नीचे आएगी। इसको हम फिट करते हैं।